Guys, good afternoon to all of you. Welcome to once again my YouTube channel कयूम से guys. तो दोस्तों आज हम कुवैत के अंदर हैं. My channel name is कयूम से. I am YouTube blogger. So कुवैत के अंदर मरीना मॉल के अंदर है दोस्तों. आप चलते हैं देखते हैं मरीना मॉल के अंदर क्या क्या सुविधा है, क्या क्या लोगों के लिए अंदर में क्या क्या है वो देखेंगे और मरीना मॉल के अंदर आपको घूमकर दिखाएंगे. देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों मॉल के अंदर ये ग्लास का काम, कांच का काम कैसा किया गया है. राउंड कर्व लिया गया है. देखिए जैसा हम एयरपोर्ट के अंदर है वैसा फील हो रहा है और बहुत ही अच्छा डेकोरेशन किया गया है मॉल के अंदर में. एवियन के सेम एयरपोर्ट के एविएशन के जैसा डेकोरेट किया गया है और लोग इधर आते हैं. इधर सी साइड भी है, आपको बाद में दिखाएंगे. उधर नीचे लेके इधर बोटिंग होता है वो भी दिखाएंगे. तो अभी हम मॉल के अंदर हैं. मॉल के अंदर हम सर्वे कर रहे हैं, मॉल के अंदर रिव्यू कर रहे हैं, आपको दिखाएंगे. देखिए ये देखिए अंदर रोड आप देख सकते हैं क्लियर, गाड़ी जाना ना कर रहा है. और कुवैत का भी लिबरेशन डे है, उसके लिए बहुत इधर से सजावट हो रहा है. रास्ते में बहुत डेकोरेशन हो रहा है. मॉल के अंदर भी बहुत सजावट है और आदमी बहुत एक्साइटिंग है इधर लिबरेशन डे मनाने के लिए. इधर से इधर कुवैत में लिबरेशन डे बहुत ही धूमधाम से मनाया जा रहा है. देखिए दोस्तों आप आइए और इधर चलिए, इस तरफ भी देखिए, इस तरफ भी देखिए. पूरा ये इस तरफ और उस तरफ पूरा दोनों तरफ रोड साइड देखिए पूरा ग्लास कर्व से किया गया है. कांच का काम देखिए बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में. आइए आगे चलते. ये देखिए ये मॉल के से नीचे जाने का रास्ता है. ये देखिए ये रास्ता लिया गया है सी साइड के अंदर जाने के लिए. आपको नीचे ले चलेंगे दोस्तों और दिखाएंगे कैसा सी साइड में जाने का मॉल के अंदर से रास्ता है. आइए दोस्तों वीडियो में बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अंत तक देखिए दोस्तों. आपका हमारे चैनल को आपका सपोर्ट मिलने के लिए उसके लिए थैंक्स. सब्सक्राइब करने के लिए थैंक्स. वीडियो में बने रहिए. ये देखिए दोस्तों हम आ गए हैं कुवैत के मरीना मॉल के अंदर हैं और सी साइड एरिया में है. आपको विजुअल दिखा रहे हैं, वीडियो दिखा रहे हैं. और ये देखिए सी साइड बहुत ही खूबसूरत नज़ारा. इधर बोटिंग हो रहा है, आदमी नीचे कैफ़े भी है बहुत सा और आदमी आते हैं इधर अपने आप को रिलैक्स करते हैं. आए दोस्तों आप देखिए हम आ गए हैं इधर सी साइड में. देखिए बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है. हम कुवैत से बोल रहे हैं सालमिया मॉल के अंदर, मरीना मॉल के अंदर से. और सी साइड देखिए बहुत ही बेहतरीन लग रहा है और बोटिंग भी इधर है. जाइए आप बोटिंग करिए और देखिए बहुत सा तादाद में बोटिंग इधर है. बोटिंग देखिए कितना, जितना दूर तक हम जाएगा उतना दूर तक बोटिंग है. इधर बोटिंग होता रहता है हालांकि और हमेशा आदमी आते रहते हैं जाते रहते हैं और जाना आने का सिलसिला चला रहता है. ऐसा नहीं कि दिन में खुलता है और सामने बंद होता है, ऐसा नहीं है. 24 आवर इधर सी साइड में इधर लाइटिंग का काम भी बहुत अच्छी तरीके से किया गया है. और इधर सी साइड बोटिंग ऑल डे ऑल नाइट चलता है, रात में भी और दिन में भी आदमी जाना आना लगा रहता है. और बहुत अच्छा जगह है अपने आप को रिलैक्सिंग करने का. और स्ट्रेस जो होता है आदमी लोग को टेंशन हो जाता है, स्ट्रेस होता है, तो इसलिए इधर ये सी साइड का एरिया है. उधर आके आराम से स्ट्रेस आदमी को रिलैक्स मिलता है, थकान टेंशन बहुत दूर होता है और बहुत ही मज़ा आता है घूमने के लिए. इधर बाहर से कंट्री से आए हुए लोगों को भी देखने को मिलता है, सबसे मुलाकात करने के लिए मिलता है. और सी साइड में इधर